जब ये चीज कर लो तो आप चेक करके देखना, आपका बिना स्पीकर चेंज किए आपकी आवाज बहुत तेज है। 20 रुपए से 50 रुपए के रेट में जाली मिल जाती है। जाली, ये जाली है, ये जाली है, ठीक है। ये एंड्रॉयड मोबाइल का जो ये ईयर स्पीकर होता है जिसको हम कान पे लगा के बात करते हैं, तो इसमें जब आवाज कम आना शुरू हो जाती है या बिल्कुल भी आवाज नहीं आती, बहुत कम आवाज आती है, तो उसको हम कैसे सही करेंगे वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, और वो मैं करके भी दिखाऊंगा। देखो, मैंने वैसे तो इस टॉपिक पे पहले भी वीडियो बनाई हुई है कि इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। लेकिन क्या होता है कि वो वाला तरीका भी 2-3 बार काम करता है, उसके बाद वो काम नहीं करता है, क्योंकि स्पीकर की जो ये जाली होती है इसको हम इस टाइप की जो ब्रश आते हैं, जो ये मेटल की जिसकी ब्रशल्स होती हैं और ये प्लास्टिक वाली, इनसे हम क्लीन कर देते हैं तो कुछ समय के लिए वो साफ हो जाता है और आवाज़ तेज आने लगती है। लेकिन अगर इस जाली के जो नीचे वाला पोर्शन है उसमें धूल मिट्टी चली जाए या डस्ट चली जाए, तो फिर आप कितना भी साफ कर लो इसको, उसमें आवाज़ आपको तेज नहीं आने वाली। तो आज उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है वो मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, मैं हूं योगेश भारद्वाज और अपनी 2 मोबाइल रिपेयरिंग शॉप में, और मैं 7-8 साल से मोबाइल रिपेयरिंग ही कर रहा हूं। और मैंने अपने इसी यूट्यूब चैनल माई इजी नॉलेज पर मोबाइल की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को खुद से घर बैठे ठीक करना बताया हुआ है। अगर आप उन वीडियोज को भी देखना चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इससे आपकी प्रॉब्लम का समाधान मिले, तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट भी कर सकते हो। तो देखो, ये है हमारी ईयर पीस वाली जाली जिसमें से हमें कान पे से आवाज़ आती है जब हम किसी से भी बात करते हैं। ये आपको दिख रही होगी, अच्छे से आप देख लो, ठीक है। तो क्या होता है कि इसमें धूल मिट्टी जब चली जाती है, डस्ट चली जाती है, 99.9% चांस होते हैं कि धूल मिट्टी और डस्ट जाने की वजह से ही इसमें से आवाज़ आनी कम होती है। तो उसको हम क्या करते हैं कि इस टाइप से जो ये ब्रश आते हैं इनसे हम क्लीन कर देते हैं ऐसे, तो उससे वो साफ़ हो जाती है और उसके बाद उसमें से आवाज़ आने लग जाती है। लेकिन कई बार देखो, हम कितनी बार साफ़ करेंगे इसको, जब हम इसको साफ़ करेंगे तो वो जो मिट्टी है इसके अंदर वाली, वो तो मिट्टी इसके अंदर जाएगी ना, और इसके अंदर चली जाएगी। हम जितना ब्रश से साफ करेंगे वो मिट्टी अंदर चली जाएगी। तो उसके बाद क्या होता है कि वो मिट्टी अंदर जमा हो जाती है। जब वो अंदर जमा हो जाती है तो उसके बाद फिर उसको साफ हम कैसे करें, तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही नया तरीका बताऊंगा। तो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ये इसमें जाली है, यहाँ पे देखो आपको दिख रही होगी, यहाँ पे जाली है। तो हमको क्या करना है, ये जो जाली है ना, ये वाली जाली ये फ्लेक्सिबल होती है, मतलब मुड़ जाती है, हम इसको जैसे चाहें ऐसे मोड़ सकते हैं। तो ये प्लास्टिक की होती है, फ्लेक्सिबल जाली होती है। तो हमको क्या करना है कि इस वाली जाली में धीरे धीरे इस तरह से जगह बनानी है, ऐसे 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 हम जगह बनाएंगे इस तरीके से, इस तरीके से बड़ी सावधानी से करना है, होल्डर का नुकसान ना हो जाए। तो जब आप इसमें इस तरीके से जगह बनाओगे, आपको दिख रहा होगा अच्छे से, तो जब आप ऐसे करोगे तो थोड़ी देर में ये हिलने लग जाएगी, ठीक है। आप जब प्रैक्टिकल करोगे, आप रिपेयरिंग करते हो तो आपको पता ही होगा ये बात, तो ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस जाली को इस तरीके से बाहर की ओर निकालने की कोशिश करनी है, इस तरीके से ऐसे। ये जब आप करोगे ना, प्रैक्टिस करोगे, तो आपको समझ में आ जाएगा। इस तरीके से आपको ये जाली निकालनी है, ये जाली, ये देखो, ये देखो, ये हमारी जाली बाहर आ गई ना, फोल्डर में कोई दिक्कत ना कुछ, ये हमारी जाली बाहर आ गई। अब हमें क्या करना है, अब हम इस जाली को क्लीन कर देंगे खूब अच्छे से। इसके अंदर जो ये जगह बनी होती है यहाँ पे, इसको हम क्लीन कर देंगे। देखो, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, आपको और ज़्यादा अच्छे से दिख जाएगा। ये देखो, अच्छे से समझ में आना चाहिए। मेन बात क्या है कि प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए। ये जाली है ना, तो इसमें आप जब देखोगे तो ये देखो, यहाँ पे ये है, इसको हम अच्छे से साफ कर देंगे, इसको ब्लेड से अच्छे से, ठीक है। और इस जाली को हम साइड में रख देंगे। फिर उसके बाद मेन प्रॉब्लम क्या आती है, जब भी हम इस जाली को साफ कर देते हैं तो जो ये जगह है इसमें मिट्टी भर जाती है, इस वाले एरिया में मिट्टी भर जाती है। तो इस वाले एरिया में जब मिट्टी भर जाती है तो उसको साफ करने के लिए ही मैंने ये तरीका बताया है। हम इसको ऐसे आसानी से ऐसे टेढ़ा करके और इसको जो भी इसके अंदर की मिट्टी है उसको बाहर निकाल सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। इसमें कोई रिस्क नहीं होता, कोई नुकसान नहीं हो सकता, स्पीकर वगैरह खराब होने का कोई रिस्क नहीं होता। बस हमारा हाथ साफ होना चाहिए, प्रैक्टिकली नॉलेज होनी चाहिए हमको। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, सेम इसको हमने साफ किया, साफ करने आप देखोगे ना तो आपको आवाज तेज आने लग जाएगी इसमें से, बहुत
तगड़ी ट्रिक बता रहा हूँ। आज तक मेरे हिसाब से यूट्यूब पे ये बात किसी ने भी नहीं बताई होगी आपको कि ये प्रॉब्लम ऐसे भी सॉल्व हो सकती है। फ़ोन को खोलने की भी ज़रूरत नहीं है और ऐसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकते हो। मेरी वीडियो आज की डेट देख लेना, आज के बाद लोग इस आइडिया को कॉपी करना शुरू कर देंगे और अपनी वीडियो में बताना शुरू कर देंगे। आज तक किसी को ये बात नहीं पता थी। मैंने अपनी नई ट्रिक मैं आपको आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। इससे आप पैसा भी कमा सकते हो और कस्टमर हो तो आप मतलब आपका खुद का फ़ोन है तो आप इसको इस टाइप से ठीक भी कर सकते हो। लेकिन आपको ये सर्जिकल ब्लेड तो चाहिए ही चाहिए। ये मेरा फेवरेट औजार है, इससे मैं सबसे ज़्यादा काम करता हूँ। तो इसमें पता क्या क्या चांसेस होते हैं कि अगर आपने ये जाली निकाली, जाली निकालने के बाद अगर ये बाई चांस टूट जाए, क्योंकि ज़्यादा पुराना फ़ोन होता है तो ये जाली टूट भी जाती है निकालते टाइम पे। तो मैं आपको बता दूं ये जाली बहुत ही सस्ते रेट में 20 रुपये से 50 रुपये के रेट में ये जाली मिल जाती है। तो आप आसानी से इस जाली को चेंज भी कर सकते हो। देखो इस टाइप से ये जाली आती है और अलग अलग मॉडल की अलग अलग रेट होते हैं जालियों के। मैं तो आपको दिखाता हूँ, बहुत सारी ये जालियाँ आती हैं इस टाइप से। देखो ये जाली, ये है जाली, ये जाली हैं, ये जाली हैं, ठीक है, ये जाली हैं। सस्ती सी जाली आती हैं, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। आप खुद भी कर सकते हो और आप दुकानदार हो तो आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। अपनी मेहनत के पैसे लो जो आपके जायज़ हैं, ठीक है। इस तरीके से ये जाली आती है बहुत सारे मॉडल की सब पे। और ऐसा नहीं है जिस मॉडल की है उसी मॉडल पे आएगी, ये साइज के हिसाब से एडजस्ट होती हैं, बहुत सारे मॉडल पे लग जाते हैं। तो मैं आपको दिखा दूँ, देखो मैंने आपके सामने निकाली, जाली टूटी तो नहीं, जाली सही सलामत सेफ्टी से निकल गई। ये देखो सेफ्टी से निकल गई, ये टूटी तो नहीं, एकदम प्रॉपर तरीके से निकल गई और कोई दिक्कत भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो अब इसको क्या करेंगे, हम वापस से इसको हमने क्लीन कर दिया, वापस से इसको इसी में सेट कर देंगे। और इसको सेट करने के लिए वही तरीका हम अपनाएंगे। ये फ्लेक्सिबल होती है, इसमें ऐसे जगह बनाएंगे और इसको इस तरीके से हम इसमें एडजस्ट कर देंगे। ये देखो थोड़ी प्रैक्टिकल नॉलेज तो चाहिए इसके लिए करने के लिए, और बड़ी आसानी से सेट हो जाती है। देखो सेट हो गई। अब क्या है कि आपको फ़ोन खोलने की भी ज़रूरत नहीं है, आपने जाली साफ़ भी कर दी। और हाँ, अगर हम फ़ोन को खोल भी देना फिर भी इस प्रॉब्लम को इतनी अच्छी तरीके से ठीक नहीं किया जा सकता जैसे इसको ऐसे ठीक किया जा सकता है। बहुत सारे फ़ोन होते हैं जिसमें जो ये रिंगर है नीचे वाली जो जिसमें आवाज़ आती है और स्पीकर है, दोनों का एक ही होता है यहीं पे, तो उनमें आवाज़ कम हो जाती है तो उनको ठीक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए यही समाधान है, क्योंकि अंदर से देखो मैंने एक फ़ोन खोल रखा है, अंदर से यहाँ से कोई सिस्टम नहीं होता कि उसको हम क्लीन कर सकते हैं इसको खोलने के बाद, तो ये बाहर से ही साफ़ होता है। यही तरीका है और ये सबसे बेस्ट तरीका। तो देखो हमने अब जाली इसमें निकाल के साफ़ कर दी है और चेंज कर दी है। मतलब अगर टूट जाए तो चेंज कर दो, अगर नहीं टूटी है तो उसको साफ़ करके वापस लगा दो। मैक्सिमम चांस यही रहेंगे वो टूटेगी नहीं, क्योंकि ये जाली फ्लेक्सिबल होती है और कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। अब जब ये चीज़ कर लो तो आप चेक करके देखना, आपका बिना स्पीकर चेंज किए आपकी आवाज़ बहुत तेज़ आएगी, क्योंकि ओरिजिनल स्पीकर की आवाज़ वाकई में तेज़ होती है, बस वो धूल मिट्टी की वजह से ही उसमें कम आवाज़ आने लगती। तो दोस्तों आशा करता हूं मेरी इस ट्रिक से जो मैंने आपको तरीका बताया है, इसे करने से आपके जो स्पीकर में कम आवाज़ आ रही है इसका 99.9% समाधान हो जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई प्रॉब्लम और उसके समाधान के साथ।